हे गाइस, वेलकम बैक टू दी अनदर वीडियो। तो कैसे आप सब, आई होप सब बढ़िया होंगे। तो गाइस अभी हम जा रहे हैं, अपने भाई ने टायर डलाना है अपनी बाइक को। तो द्रोटू के पास जाएंगे, वहाँ डलाएंगे, शायद MRF का ही डलाएंगे वो। बाकी चलते हैं गाइस फटाफट। मेरा भाई भी कॉल कर रहे थे कि आ जाओ, बाकी चल रहे हैं, मिलाते हैं आपको भी अपने भाई से। तो गाइस थोड़ा जल्दी पहुँचना है तो शॉर्टकट ही चलते हैं, इधर से सिंगल रास्ता है बाइक के लिए। तो गाइस अपने बाइक की कॉल आई थी अभी कि पहुंच गए हैं वो, आ जाओ फटाफट। तो गाइस पहुंच चुके हैं इधर 4 लेन के पास। इधर ही बोला अपने भाई ने, कहीं वो खड़े हैं शायद आगे। तो गाइस अपने भाई दूसरी वाले लेन में, चलो। तो गाइस आमने सामने जा रहे हैं हम दोनों। गाइस चला हुआ है, इस 4 लेन का काम अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। गलत नहीं आई है उसे, इनू जाना पर ही है। क्या थी बंदा बंद है इनू। तो गाइस यहाँ से तो मोटी धूल है, इस साइड से देखते हैं अगर होगा खुला। अपना भाई बोल रहे हैं बंद है रास्ता। तो गाइस बंद है इधर से। तो गाइस इधर से तो मोटी धूल है आगे तक। तो गाइस इस गाड़ी के पीछे पीछे चलते हैं, थोड़ा बच जाएंगे धूल से। पर अब भाई निकल गया आगे। तो गाइस इधर से आगे थोड़ा ठीक है। तो गाइस इधर ही लाया था हमने भी टायर बाइक को, अपना बाइक की बाइक को भी इधर ही लाएंगे MRF का। देखते हैं कौन सा लाएंगे। कौन जाए पौना मो ग्रिप। तो गाइस मो ग्रिप फिट लाएंगे MRF का, देखते हैं। तो गाइस डला लिया है टायर 2800 का डला गाइस। भाई इनू चढ़ियांगे। तो गाइस बच गए धूल से। तो गाइस बंद है इधर से रास्ता। तो गाइस बोला भाई ने कि निकल जाएंगे इधर से, साइड से जो बैठे हैं इधर, नहीं तो धूल से जाना पड़ना। हाँ भाई कैसा लग रहा है, कैसा लग रहा है? लग रहा है अजीब थोड़ा। ऊपर हो गए कहाँ से? तो भाई नए टायर डलाते हैं तो थोड़ा टाइम लगता है, कुछ अजीब सा। मतलब वो पुराना वाला टायर खत्म हो गया था पूरा ही ना, तब करके। तो गाइस इधर आगे चला हुआ है, अभी पुल का काम हो नहीं हुआ कंप्लीट। जब हो जाएगा कंप्लीट तो इधर से हो जाएगा शॉर्टकट आगे को।
तो बाइकें तो चले जाती है इधर से छोटे पुल से, बाकी गाड़ियाँ तो उधर से जाना पड़ती है पार वाली साइड से ही। तो गाइस रुक गया अपने बाइक का जो आगे वाला चेन का चक्का है ना, आगे वाली स्प्रॉकेट वो घिस गई है। तो गाइस इसी पुल की बात कर रहा था, ये रह गया अभी इनकम्प्लीट है, हो जाएगा उस टाइम में कंप्लीट। तो गाइस बंद है इधर से रास्ता, परिवार साइड से जाना पड़ेगा। तो गाइस ये थी वीडियो, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक ध्यान रखना, बाय बाय, टेक केयर।